बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। दुआ है अल्लाह पाक आपको, आपकी फ़ैमिली को, आपके शौक़ को हमेशा सलामत रखे, खुश रहें, आबाद रहें। तो जनाब, आज की इस छोटी सी वीडियो में हम बात करने वाले हैं, जैसा कि आप लोग जानते हैं, गर्मी की पहली लहर जो वो पाकिस्तान में शुरू हो चुकी है। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने बर्ड्स को गर्मी से कैसे महफूज रख सकते हैं, गर्मी से कैसे बचा सकते हैं। गर्मी से बर्ड्स को बचाने के लिए आपको किन किन एहतियातों की ज़रूरत है, कौन कौन से फ़ूड आपको देने चाहिए। तो आज की इस वीडियो में हम मुकम्मल गाइडलाइन आपको देने वाले हैं अपने बर्ड्स को गर्मी से बचाने के हवाले से। तो काइंडली वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा, इंशाल्लाह आपको आज बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, हमारी इस वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें अपने दोस्तों के साथ, ताकि उनके भी ये वीडियो काम आ सके। एक प्यारा सा कमेंट वीडियो के नीचे कर दें, ताकि मुझे पता हो कौन कौन से शहरों से लोग हमारी वीडियो को देख रहे हैं। तो चलिए अपने टॉपिक पर वापस आते हैं। सबसे पहले तो आपने अपने बर्ड्स को डायरेक्ट हवा से बचाना है। जैसा कि लो चलनी शुरू हो गई है, यानी कि गर्म हवा चलनी शुरू हो गई है, तो सबसे पहले आपने अपने बर्ड्स को गर्म हवा से बचाना है। अगर तो आपके शेड के अंदर धूप आती है, तो धूप को आने से रोकने के लिए शेड के बाहर कोई कपड़ा या तरपाल तान दें, और उसके बाद अपने शेड को गर्म हवा से महफूज रखें। कोशिश करें कि अपने शेड में कूलर का अहतमाम करें। दीवार की जो ग्रिलें हैं, ग्रिलें बंद कर दें। एक ग्रिल से कूलर लगा दें ठंडी हवा का अंदर की तरफ, दूसरी ग्रिल से एग्ज़ास्ट का इंतज़ाम करें, ताकि आपके शेड में से तमाम किस्म की जो गर्म हवा है या स्मेल है या कोई ऐसी चीज़ है वो बाहर निकल जाए, और बाहर से कूलर की ठंडी हवा जो कमरे में दाखिल हो सके। उसके बाद अपने बर्ड्स के हर केज के अंदर, बेशक आपके बर्ड्स कॉलोनी में हैं, बेशक आपके बर्ड्स केज बाय केज रखे हुए हैं, हर केज के अंदर एक छोटा सा टप या मिट्टी की कनाली नुमा चीज़ रख के उसमें पानी ज़रूर रखें, ताकि वक्तन फ़वक्तन आपके बर्ड्स जो ना वो उसमें नहाते रहें और नहाकर गर्मी से महफूज हो सकें। उसके बाद अपने बर्ड्स के केजेस में हर वक्त ताज़ा पानी मुहैया करें। ताज़ा पानी केज में कभी ख़त्म ना होने दें। और सबसे बड़ी बात कि पानी के अंदर नीमकोल का इस्तेमाल लाजमी करें। सुबह के टाइम आप बर्ड्स को ताज़ा पानी दें, और दोपहर के टाइम वो पानी निकाल दें, और उसके बाद नीमकोल वाला पानी इस्तेमाल करें। नीमकोल अगर बनाना आपको आता है तो ठीक है, बहुत अच्छी बात है। अगर नहीं आता तो बाज़ार से आप ORS का एक पैकेट लें, 1 लीटर की पानी की बोतल में उसको मिक्स करें। मिक्स करने के बाद वो पानी अपने बर्ड्स को इस्तेमाल करवाएं। दोपहर से लेकर रात तक वही पानी केजेस में पड़ा रहने दें। बर्ड्स को वो ORS वाला पानी पीता रहने दें। उसके बाद रात को पानी निकालें और दोबारा से ताज़ा पानी डालकर रख दें। दूसरे दिन दोपहर 12 बजे तक, दूसरे दिन दोपहर 12 बजे फिर वही ORS वाला पानी उनको दें। तो इस तरतीब से आप अपना पानी यूज़ करवा सकते हैं अपने बर्ड्स को, तो इंशाल्लाह गर्मी से महफूज रख सकते हैं। दूसरी चीज़ जो हम आपको बताने चाह रहे हैं वो है ग्लूकोज़। ग्लूकोज़ बर्ड्स को डिहाइड्रेशन से बचाने के लिए बहुत ही अच्छी चीज़ है। तो इसी तरीके से ग्लूकोज़ डी आप बाज़ार से जाकर ले आएँ। ग्लूकोज़ डी का एक पैकेट आप ले आएँ, उसके अंदर उससे 1 चम्मच 1 लीटर पानी में इस्तेमाल करवा सकते हैं आप अपने बर्ड्स को। उसके बाद अगर फ़ूड की बात करें तो फ़ूड में आप अपने बर्ड्स को पुदीना दे सकते हैं। रोज़ पुदीने का इस्तेमाल आपके बर्ड्स को गर्मी से महफूज रखेगा। उसके बाद आप फूड्स में अगर बात करें तो फूड्स में आप अपने बर्ड्स को धनिया दे सकते हैं। धनिया भी गर्मी से आपके बर्ड्स को महफूज रखेगा, आपके बर्ड्स का इम्यून सिस्टम मजबूत करेगा, और आपके बर्ड्स के अंदर ना ठंडक पैदा करेगा। उसके बाद अगर तीसरी चीज़ की बात करें तो तीसरी चीज़ आप इनको जनाब दे सकते हैं, खीरा दे सकते हैं। खीरे के स्लाइस बनाकर आप अपने बर्ड्स की कॉलोनी में या केजेस में 2-2 स्लाइस रख सकते हैं। मौसमी सब्ज़ियां हो गई, जैसा कि गाजर है और मटर है और पुदीना है, धनिया है। मौसमी सब्ज़ियों में घिया कद्दू भी आ जाते हैं, टिंडे भी आ जाते हैं। ये आप अपने बर्ड्स को दे सकते हैं गर्मी की शिद्दत कम करने के लिए और अपने बर्ड्स को अंदर से कूल रखने के लिए।
तो जनाब ये कुछ टिप्स थी जो आज हमने आपको गर्मी से बचाने के हवाले से बर्ड्स के लिए दी। उम्मीद है आपको पसंद आई होंगी। अपने बर्ड्स पर अप्लाई कीजिए, इंशाल्लाह आपके बर्ड्स गर्मी से महफूज रहेंगे, इम्यून सिस्टम मजबूत होगा, आपके बर्ड्स को डिहाइड्रेशन नहीं होगी इनके इस्तेमाल से। तो अगर आपको आज की हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, हमारी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, ताकि वो भी इस वीडियो से पूरी